ये दुनिया का एक ऐसा गेमिंग फोन है जिसे इसकी प्राइस में हराना लगभग नामुमकिन है। क्यों? किस लिए? कैसे? ऐसे नहीं हो सकता। अरे क्यों नहीं हो सकता भाई, रुको बताता हूँ। तो बाकी फोन इसे टक्कर जरूर दे सकते हैं, लेकिन टोटली बीट नहीं कर सकते, फिर चाहे वो आईफोन 16 प्रो मैक्स ही क्यों ना हो। ये क्या बात करता है यार। हाँ, तो अब सबको समझ आ ही गया होगा कि मैं किस फोन की बात कर रहा हूँ। वो है iQOO 13।